हाय फ्रेंड, जय गोपाल जय गो माता। तो आज फोन भी आपण सागे मुझे गाई सेयार करी कहीं किसी सेलर अच्छा से मैंने गाई पठे सेल करने कि बहुत दिन हो गला। तो 2 वीक हो गला से मैंने पठे किंतु मु पकई पारनी कहीं किसी पर्सनल वर्क पे मु पकई पार नी। तो मे भी यही वीडियो आपण मैंने से गाई को देखिपारे और से गाई को भी आपण मैंने किनी पारे और बहुत कम प्राइस रे भी गाई अच्छी। तो आपण मैंने से गाई को किनी पारे। तो मु फर्स्ट गोटे जिनस कहबी कि आपण मानक मो वीडियो केमती लगुच आपण मैंने कमेंट करंतु आ जदि भल लगुच आपण मैंने शेयर भी करंतु ता फल मु आउरी भी फार्मर को सपोर्ट करि परिबे। और मो डिस्क्रिप्शन में मो नंबर भी रहइबो जो थरे आपण व्हाट्सएप रे मते मैसेज करि परिबे, वीडियो शेयर करि परिबे जो वीडियो मो आगो को शेयर करिवे। तो एमती लोकालिटी रे जहाँ भी गाई सेल हेई पारिबो मो जरिया रे जदि हेई पारुची ताहले गोटे फार्मर को बेनिफिट हबो। तो सेटा मो प्रयास मोर जारी रखिबी। आपण मान को जदि मो वीडियो भल लगे तो आपण मैंने कमेंट जरूर गोटे देवे, सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और आपन भल पाइबा बस सब बेले रही दरकार। तो फर्स्ट गाईटी जमती देखिपार्टी जगतसिंहपुर बालिकुदारू से पठे जो कि तार किछिटा इनफॉरमेशन डिटेल से देइचंती। जमती कि गाईटी को देखुं भल अच्छी, गाईर माने हेल्थ क्वालिटी देखिए तो भल अच्छी। आंक हिसाब से ये 10 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी अच्छी। आउ फर्स्ट लैक्टेशन ने आप नौचंती तो मे बी सेकेंड लैक्टेशन ने ये 12-13 भाया जापे, मे बी 15 भी जापे। तो आपण डिपेंड करे आपण मैंने केमती ट्रीट कर। से बर्तमान जोटा बाछुरी पकई से फीमेल बाछुरी पकई। तो ये गोटे आपण बेनिफिट हो पारे। से प्राइस रखिंट 30,000 टका किंतु एड्रेसटा से जगतसिंहपुर बालिकुदा। तो बालिकुदार बहुत सारा गाय बिक्री हुए। तो आपण मैंने डायरेक्ट संगे कांटेक्ट करेंगे कहीं फार्मर संगे डायरेक्ट कांटेक्ट कले आपण टिके प्राइस भी कम घटी पारे कहीं से 30,000 देइचंती जेहेतु किंतु पाखु गला पर मे भी आउरी चेंजेस हो पारे। तो तांकर नंबर टे डिस्क्रिप्शन में आपन को मिल जिवो। तो आपण माने बालिकुदार जदि गाय आपन को दरकार ताहले आपण माने जाके विजिट करंतु, डिस्क्रिप्शन नो नंबर नियंतु, तांको एड्रेस पचारंतु। नेक्स्ट गाईटी पठे जाजपुर बिंझारपुर। तो से पठे 4 लैक्टेशन ने गाईटा जमती देखिपारे गाई टी एज हो जाइए किंतु आपण मानक गोटे जदि कम रेट रे गाई दरकार घरे रखिबार अच्छी तादर आउ कि माने बाछुरी भी जदि माने पाइबार अच्छी ताले आपण माने गाईटे को नहीं पारे किंतु प्राइस कम अच्छी, लैक्टेशन भी टिके अधिक अच्छी। आ मिल्क कैपेसिटी से कहते 4 लीटर बर्तमान अच्छी, मे भी आगो को पकेला हो पारे। आसी तार प्राइस रखिंट 15,000 टंका। तो जाको जाजपुर बिंझारपुर गाई नबार अच्छी तो आपण मैंने जाए विजिट करूँ। भाई एड्रेस मोर डिस्क्रिप्शन में अच्छी जोटी कि मोर बटन अच्छी जो ता तले देखिए डिस्क्रिप्शन में पूरा अच्छी। तो सेठी आपण मैंने विजिट करूँ, सेठी आपण पाइबे भाई नंबर आउ एड्रेस। नेक्स्ट गाईटी भी सही जाजपुर पठे भाई जनक आउरी थरे गोटे गाई पठे मे भी तांकर सेल हो जाइए। तो से आउ गोटे गाई पठे जमती देखिपार्टी। तो ये गाईटी से कहवा हिसाब से 14 लीटर मिल्क कैपेसिटी अच्छी। आउ 28,000 टका से प्राइस या डिमांड कर। तो आपण मैंने गाई जदि नबार अच्छी आपण मैंने एरिया को जातु, मैंने एड्रेस से विजिट करूँ। तो गाईर देखिए गले लैक्टेशन हिसाब से केते अच्छी तो सीटा जना ना किंतु आपण मैंने कॉल करंतु। एड्रेस से बiraja टेम्पल रोड रे तांकर एड्रेस अच्छी आ नंबर जोटा अच्छी ये डिस्क्रिप्शन में पाइबे। तो डिस्क्रिप्शन में जाई कॉल करंतु आ गाईर मोर इन्फॉर्मेशन आपण कलेक्ट करंतु तांकठू। आज वीडियो एंड करने पूर्व मुझे आपको ए गाईटी देखा जमती कि देखिपार्टी ए गाईर बर्तमान 4th मंथ हो जाइए गर्भ आउ मोर बिकबार अच्छी। जदि आपण मानक दरकार ए गाई काना सेकेंड लैक्टेशन गाई देखिपार्टी गाई भी भल 15 लीटर मिल्क कैपेसिटी तार। ताको नेक्स्ट वीडियो रे आपण माने मते व्हाट्सएप रे मैसेज करंतु। घर भीतर टी लाइन मतलब लाइट रो प्रॉब्लम तो सेति आपण क्लैरिटी देखि पानांती। व्हाट्सएप रे मैसेज कले मु आपण को से गाय रो डिटेल्स मोर डिटेल्स आपण संगे शेयर करिवि। तो आपण माने से गाय की नहीं नबार अच्छी तो आपण माने मते कांटेक्ट करंतु। तो एटा होची मो फार्मर गाय भल गाय आपण माने मे भी ट्राई करि पारंती। तो आपण माने कांटेक्ट कले मु तार आउरी डिटेल्स आपण संगे शेयर करिवि।
तो आज लास्ट गाई हूँ कांक्रेज जमती देखिपार कांक्रेज आउ साहिवाल। तो मु प्रिफर करी कि कांक्रेज साहिवाल आप नियंतु किंतु ये एड्रेस जेहेतु आम ओडिशा बाहर तो आपन को मे भी टिके दिक्कत हम किंतु आपन संगे कांटेक्ट करूँ केमिति सुइटेबल हम आपन को घर पाखे पहुँचेबा आ कौन कौन क्राइटेरिया रही कथा हूँ कहीं पाखे जो भी गाई आप ने से गाई गुरा क्वालिटी तो एक क्लास हम किंतु मेन प्रोब्लेम हूँ केमिति ट्रांसफर हम आमती गाईर प्राइस केमती से डिसाइड करेंगे आपड़ केमती वेरीफाई करेंगे मुझे तो कहबी आपण मैंने विजिट कले तो बहुत बढ़िया हम तो विजिट करेंगे जदि गोटे दीटा न कि कहीं जदि दी चार जन फार्मर मिसिक विजिट करें आपण बेनिफिट हम तो आपण मानकर एड्रेस मिल जाए एड्रेस से कांटेक्ट नंबर भी अच्छी गुजरात तो आपण मैंने गुजरात एड्रेस देखूँ तले कांटेक्ट नंबर अच्छी आपण मैंने डायरेक्ट कांटेक्ट करूँ कांक्रेज देखुं साहिवाल अच्छी बहुत भेराइटर से गाय रखी तो आपण मैंने डायरेक्ट कांटेक्ट करी गाय नहीं पारे तो आपण मैंने जल्दी जाइए कांटेक्ट कर। तो आज वीडियो एंड करने पूर्व मुझे नेक्स्ट वीडियो रे मोर फार्म उपरे पूरा अपडेट देवी जोटा कि मुझे बहुत सारा फार्म अपडेट देनी जोटा कि बहुत दिन हो गले आपण मैंने भी जानी पार नथिबे कि गाय सेल रे ही आपण वीडियो बेसी पाउथिबे किंतु नेक्स्ट वीडियो मोर फार्म अपडेट आसीबो तो आपण मैंने वीडियो को सब्सक्राइब करी रखंतु बेल आइकन दबाई रखंतु मो फार्म अपडेट समर रे कोन अछि आपण संगे शेयर करबी। चलंतु पुणी भेटबा गोटे नुआ वीडियो रे से पर्यंत जय गोपाल जय गो माता।